कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सो आज हम लोग रिएक्शन देने वाले हैं। ये बहुत ही खास वीडियो है, एक व्लॉग टाइप है और ये है ताज होटल की, जिसका टाइटल है वन नाइट एट ताज होटल। सो देखते हैं इस होटल में क्या क्या सर्विस प्रोवाइड की जाती हैं और इसको इंडिया का सबसे अच्छा जो होटल है उसमें क्यों शुमार किया जाता है। सो चलते हैं वीडियो की तरफ और फिर रिएक्शन देते हैं। लेट्स स्टार्ट। वन टू थ्री। आई हैव नेवर स्टेड देयर बिफोर, सो इट्स अ स्पेशल ट्रीट फॉर मी। जेसिका सवानो। Okay, so we are just approaching the Taj. I'm so excited. Wow, beautiful. बहुत बड़ा है ये होटल। स्वागत करते हैं लाइक कोई आता है तो। दिस इज सो ब्यूटीफुल। आई लव द रूम। व्हाट अ व्यू। इज दिस ओपन? ओके। डोरबेल जस्ट रिंग। व्हाट कैन दैट बी? तिलक लगा के कितनी क्यूट लग रही है। वेलकम डियर। थैंक यू। What is the drink? Drink name is Alka drink. I am already loving the hospitality here at the Taj. Like, this is truly a dream come true. Oh my god, this is so good. Okay guys, so I'm heading out to go find some lunch. Ciao. Ciao. This place is so beautiful. Wow. ये I think Christmas के days में हुआ था, मतलब इन्होंने vlog बनाया है मुझे ऐसा लग रहा है। ये सजाया हुआ है, डेकोरेट भी किया हुआ है। Okay guys, so I am going to Souk, which is a Mediterranean restaurant on the rooftop. ये restaurant type है, खाना है, खाने के लिए। Welcome to Souk. I'm Chef Simon, and this is a private dining room of the Souk Casablanca, named after the Moroccan city. Wow! Wow! This is beautiful. Really? Okay, known as a chef table or the private dining room Casablanca, usually 7-course menu will be designed by the guests themselves. So, in one day advance booking, we make the setup. The roses, the flowers, whatever you like. We use Versace for the economy and Christopher for the cutlery. 40,000 package, included by champagne, unlimited time, unlimited food, you'll be in a course.
and Christmas, New Year's, and 14th of Feb, different package. You know. This is Versace. Huh? Yes. I definitely want to have dinner here. This is so beautiful. Okay guys, so I decided that I am gonna eat from the buffet and the chef is personally gonna bring me some items that are gluten-free. So how exciting is that? That lunch was so amazing. I am now about to go on a heritage tour of the hotel. खाने का नहीं बताया कि टेस्ट कैसा था या फिर क्या क्या सर्व किया शेफ ने स्पेशल. ब्यूटीफुल, बहुत खूबसूरत बनाया है ये होटल इन्होंने. सचिन तेंदुलकर. नाइस नाइस. ये भी होटल का पार्ट है. Okay, so the tour is over and I am just waiting for a masala chai. And my friend is meeting me and we're gonna do a little photo shoot. So excited about nice. That. I think ये buffet वगैरह का कुछ system है. Welcome to the Taj. यही बंदी कितनी क्यूट है, कितना मजे का बोलती है. नमस्ते एवरीवन, सो वी आर जस्ट वेटिंग फॉर द डिया. नमस्ते एवरीवन. मुझे ये मतलब बहुत अच्छा लगता है जैसे ये लाइट्स जलाते हैं इस तरह से करके दिए जलाते हैं, बहुत जबरदस्त लगता है. Just leaving the hotel. We're gonna venture out a little bit and see what happens. Ciao. Hello. So
we decided where we're gonna eat. We are gonna go to the famous Leopold Cafe. There's lots of history there as well. Okay, so right now we are at the Calaba Causeway where there's tons of shopping. It's so fun to do. Cello. Cello. मार्केट है आसपास. Just came. I'm having my favorite Indian dish, palak paneer, which is spinach and cheese. Palak paneer, what is that? This is chicken pot rice. Chicken and what? Pot rice. Chicken pot rice. Chicken pot rice. That looks really good. And it's so creepy because we are sitting at a table that was shot at. The people that sat there probably got killed. Oh my god. मेरे साथ भी ऐसा ही होता है जब मैं किसी भी होटल में स्टे करती हूँ ना तो दिल नहीं करता सुबह उठने का. This is the breakfast buffet. Wow. Okay guys, so I just got my breakfast. As you can see, I'm having a little bit of everything, which is idli and sambar. A little bit of poha, some baked beans, potatoes, mushrooms, fruit, eggs, and some pancakes with Nutella. Okay guys, so I'm just leaving the hotel right now to go get Starbucks coffee. I don't know what it is, but I just don't like hotel coffee. It just doesn't do it for me. So I'm being your typical American and I'm going to Starbucks to get my latte with almond milk. I love my mocha with almond milk from Starbucks. Help me guys, I can't get out of this bed. It's just so comfortable. Well, I probably should get up because I realized it's like 4 o'clock and I haven't had lunch yet. So, cello. Okay, so I am going to head to the sea lounge, which is pretty much a view of the sea to have lunch. You know what I mean. सीढ़ियाँ कितनी प्यारी लग रही है, ऐसे लग रहा है जैसे कारपेट बिछाए हुए हो. Thank you.
Okay, guys, so I just got my soup. This is cream of asparagus. Soup? It looks so good. Oh my god, so good. But my salad just came. It looks so delicious. So I just had a lovely, lovely lunch and a great conversation with a couple from New Zealand. I am about to venture out a hotel, actually. I got a Thai. Thai. And I want to go across the street to the Gateway of India. So, chalo. Chalo. आज की वीडियो जिसमें ताज होटल जो कि मुंबई का बहुत ही खूबसूरत तरीन होटल है, जिसमें एक ऐसा फील आता है कि बंदा जब जाए ना होटल में तो उसको ऐसा लगता है किसी अलग ही जगह पर आ गया हूँ मैं। तो मुझे ये जो है ना बहुत अच्छा लगा। और इन लोगों ने जिस तरह से व्लॉग दिखाया, इसमें सिर्फ उन्होंने ये दिखाया है कि मैं डिनर, लंच और ब्रेकफास्ट और होटल वगैरह। और मुझे जो सबसे ज़्यादा अच्छा इनका लगा ना, तो ये बार बार जब बोल रही थी कि आई लव माई लाइफ, तो ये वाला वर्ड ना बहुत ही अच्छा था। ये हमारी आज की वीडियो जिसमें काफ़ी ताज होटल जो कि मुंबई में है और बहुत ही खूबसूरत तरीन होटल है। वैसे तो दुनिया में बहुत सारे होटल्स होंगे और हैं भी और बहुत ही क्लासी किस्म के हैं, लेकिन इस होटल के अंदर जैसे ही एंट्रेंस होती है तो इंसान जब एंट्री करता है ना, तो उसके बाद एक अलग सा ही फील आता है, जैसे कि वो अंदर एंट्री हुई ना, तो आई वॉज फीलिंग लाइक मैं भी उनके साथ हूँ। सो बहुत ही खूबसूरत तरीके से इन्होंने होटल को दिखाया है। इसमें इंडियन टच भी था, और जैसे कि राजा महाराजाओं वाला टच होता है ना, सेम वैसा ही टच था। और इन्होंने जिस तरह से वो बोला ना कि आई लव माई लाइफ, तो इनका ये वाला वर्ड मुझे बहुत अच्छा लगा, बिकॉज जब ये बोल रही थी ना तो ऐसा फील हो रहा था जैसे कि मतलब कि इस तरह के वर्ड्स ना हर किसी को बोलने चाहिए। इससे खुद में सेल्फ कॉन्फिडेंस भी पैदा होता है और एक दूसरों को मोटिवेशन भी मिलती है। सो हर किसी को अपने आप से प्यार करना चाहिए। और इनका बोलने का तरीका बहुत अच्छा था, नो डाउट। और इनकी वीडियो का मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, तो काइंडली आप वो विजिट कर लीजिएगा। सो बात कर लेते हैं होटल के बारे में। तो होटल बहुत खूबसूरत है, और इसकी लिफ्ट की बात कर लें तो इसकी लिफ्ट काफ़ी डिफरेंट है और होटलों से बिल्कुल डिफरेंट है। और बहुत ही प्यारा वो गोल्डन टाइप का कुछ बनाया हुआ था इन्होंने डेकोरेशन, और वो मिरर गोल गोल से लगाए थे, तो बिल्कुल वो बहुत ही प्यारा सा क्लासी लग रहा था। और फिर उसके बाद जब एंट्रेंस पे उन्होंने तिलक लगाया तो वो भी बहुत अच्छा लगा। मतलब कि फील होता है कि आपको कोई इतनी रिस्पेक्ट दे रहा है, इतना प्यार दे रहा है। एक्सपेंसिव होगा, हर कोई इसे अफोर्ड नहीं कर पाता होगा, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ पर वही लोग थे जिनसे बाहर से आए हुए हैं, ट्रैवल या फिर व्लॉगर और दूसरे। इसका लुक बिल्कुल जैसे राजस्थान, जयपुर वगैरह में इस तरह की बिल्डिंग्स बनी हुई, सेम वैसा ही इसका लुक लग रहा था, पैलेस टाइप। सो अगर बात कर लें इनके खाने की, तो खाना बहुत मज़े का था। और मतलब खाया नहीं है मैंने, लेकिन देखकर लग रहा था कि कितना डिलीशियस होने वाला है। और फिर उसके बाद जब वो बाहर गई और बाहर जाके उन्होंने बाजार का विजिट किया, और बाजार मतलब एक अलग ही टच आता है। आप किसी मॉल में जाते हैं तो मॉल की अलग बात होती है, लेकिन जो इसके लोकल बाजार होते हैं ना, उसकी तो बात ही कुछ अलग होती है। वहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप की चीज़ें देखने को मिलती हैं, डिफरेंट लोग होते हैं, हर कैटेगरी के लोग आपको मिलते हैं वहाँ पर। सो ये बहुत अच्छी चीज़ है।
पनीर पालक जो कि मुझे बहुत पसंद है और मैं ज़रूर ट्राई करूंगी, और ये इंडिया में बहुत ज़्यादा खाई जाती है। उपमा बहुत ज़्यादा खाया जाता है तो मैं वो भी ज़रूर ट्राई करूंगी। पता नहीं कैसा होता है टेस्ट इसका, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इसको ट्राई करूं। और भी बहुत सारे खाने हैं और वो पुलाव बहुत टेस्टी लग रहा था, सो आई विश कि वो कभी मेरा आना हुआ तो मैं डेफिनेटली ट्राई ज़रूर करूंगी। सो ये थी हमारी आज की वीडियो, और इस वीडियो में मुझे तो बहुत मज़ा आया देखकर, और काफ़ी अच्छा होटल बना हुआ है और मैंने तो बहुत इंजॉय किया। सो आई होप आप लोगों ने भी इंजॉय किया होगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ख्याल रखिएगा। मैं हूँ साइमा पीरज़ादा फ्रॉम कराची पाकिस्तान। बाय बाय।